संसद का मॉनसून सत्र में शुरुआत से ही हंगामा जारी है। नाम मात्र का भी कामकाज देखने को नहीं मिल रहा है। सरकार विपक्ष पर तो विपक्ष सरकार पर सदन न चलाने का और हंगामा करने का आरोप लगा रहे हैं। मॉनसून सत्र के चौथे दिन भी हंगामा जारी रहा। विपक्ष ने सरकार पर चर्चा से भागने का आरोप लगाया। गुरुवार को भी विपक्षी सांसदों ने संसद के बाहर प्रदर्शन किया। वायनाड से सांसद प्रियंका गांधी ने कहा कि हम बोलना चाहते हैं पर मौका नहीं दिया जाता। सरकार को चर्चा के लिए तैयार होना चाहिए। उन्होंने आगे कहा, पिछली बार सत्ता पक्ष खुद सदन में व्यवधान डाल रहा था। सरकार को देश का समय और संसाधन बर्बाद नहीं करना चाहिए। And whenever we want to speak, whenever the opposition leaders want to spek, they are not allowed to speak. We have been asking for discussions. They should agree. तेजस्वी ने बहिष्कार की बात की है मैम। तेजस्वी यादव ने बहिष्कार की The बात government की है। always said that. In the last session, I was surprised because I am a new MP. I was surprised to see that the disruption was starting from the treasury benches. I was surprised. They would pick a topic so that we react to the topic, and then there's a hangama and the house gets adjourned. And so I think it's suiting them just fine.